वो बाबा, उड़ी बाबा, ये देखो, ये तो ट्रक तो हमारी फंस गई है गड्ढे में। ये जेसीबी माटी लोड कर रही थी। वाह, मिट्टी लोड कर दी है। ये देखो, ट्रक में मिट्टी लोड हो गई है। जेसीबी ने ट्रक में मिट्टी तो लोड कर दिया, लेकिन ट्रक कैसे बाहर निकलेगी? वाह, बहुत बड़ा गड्ढा है भाई, ट्रक फंस गई है। अब तो किसी को हेल्प के लिए बुलाना पड़ेगा। जेसीबी यहाँ पीछे फंस चुकी है, ये तो हेल्प नहीं कर पाएगी। अब किसको बुलाएं? ट्रैक्टर को बुलाएं। ट्रैक्टर कहाँ है? कहाँ है? कहाँ ट्रैक्टर? वो खड़ा है। अरे छोटू, छोटू, चलो भाई, मेरे ट्रक वहाँ फंसी है, उसको निकालो। मदद करो भाई छोटू। चलो छोटू, हमारी हेल्प करो, मेरी ट्रक को निकालो बाहर। चलो ट्रैक्टर स्टार्ट करो छोटू, स्टार्ट करो। वाह, चलो, छोटू हेल्प के लिए तैयार हो गया और चल रहा है। वाह, वाह, आ जाओ छोटू, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। वो देखो दोस्तों, छोटू पहुंच गया है हेल्प के लिए। ठीक है छोटू, ट्रैक्टर को पीछे घुमाओ और हम इसमें टोचन करते हैं, तब निकालते हैं। चलो दोस्तों, देखो फाइनली हम ट्रक को ट्रैक्टर से टोचन कर दिए हैं। अब इसको निकालेंगे, फिर जेसीबी को निकालेंगे। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। देखो अभी ट्रैक्टर ट्रक को निकालेगा, उसमें मिट्टी लोड हुई है। चलो छोटू, ट्रैक्टर स्टार्ट करो। वाह, स्टार्ट हो गया है। चलो, स्टार्ट करो, खींचो। और जोर लगाओ। वो, अरे अरे अरे, नहीं निकल रही भाई, नहीं निकल रही। तुम्हारा ट्रैक्टर तो आगे पीछे हो रहा है भाई, निकालो निकालो। वो वो नो, ये और जोर लगाओ, और जोर लगाओ, और जोर लगाओ। वो देखना है छोटू, तुम्हारे ट्रैक्टर में कितनी ताकत है। वाह, खींचो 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 खींचो। ये छोटू भाई, छोटू के ट्रैक्टर में बहुत ताकत है। ओ, ये ट्रक निकाल रहा है। वाह, ट्रक तो पीछे जा रही है। वाह, ट्रक तो ऊपर उठ गई है। ये देखो, अभी ट्रक पलट जाएगी छोटू। नहीं, जल्दी से आगे खींचो, जल्दी से और जल्दी से। खींचो खींचो। अरे खींचो भाई, नहीं तो ट्रक पलट जाएगी। छोटू, तुम्हारा ट्रैक्टर अब कमजोर पड़ रहा है। देखो अभी ट्रक पलट जाएगी। तुम मेहनत करो और खींचो। वो छोटू, अरे खींचो भाई, खींचो। वो, अरे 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 बाबा, ट्रक के पीछे पलट रही है भाई, उठ गई है। ट्रक का चक्का ऊपर उठ गया है। ये देखो, वो, और खींचो खींचो, और खींचो, चलो, शाबाश। गो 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 गो, वाह, शाबाश। और जोर लगाओ, और जोर लगाओ छोटू। और पीछे लो, फिर से। ये भाई छोटू बहुत तेज निकाल रहा है। निकाल दो की बार, निकल गई है। वो, अभी तो फिसली गई पीछे। छोटू, तुम ब्रेक क्यों नहीं लगाते? ब्रेक नहीं लगा रहे हो, गाड़ी पीछे भाग रही है। चलो, अब की बार निकाल दो, निकाल दो। शाबाश छोटू, निकल गई। वाह, ये निकाल दिया छोटू भाई। बच्चों, वीडियो को सब्सक्राइब करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो छोटू ने ट्रक को निकाल दिया है। वाह, ट्रक खींचो खींचो खींचो। वाह, ये तो ट्रक बाहर निकलने के बाद पलट गई है। अरे छोटू, तुम कैसे पलटा दिए भाई? वाह, ये देखो दोस्तों, ट्रक तो पलट गई है। अब हमको जेसीबी बुलाना पड़ेगा और ट्रक को उठवाना पड़ेगा। छोटू, तुम ट्रैक्टर खड़ा कर दिए भाई, बाहर निकालने के बाद कैसे तुमने पलटा दिया? वाह, ये देखो भाई, इसका चक्का तो ऊपर हो गया है। बच्चों, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करो, हम जेसीबी को बुलाते हैं।
चलो जेसीबी यहाँ से तुम ट्रैक्टर को हमारे निकालो भाई, तो सॉरी ट्रक को निकालो, ट्रक तो पलट गई है। चलो यहाँ से चलो। ये, चलो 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 चलो। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये पलटी हुई है ट्रक, निकालो इसको यहाँ से। वाह उठाओ अब। देखो दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब करो, देखो जैसे भी ट्रक को उठा रहा है, उठाओ। वेरी नाइस। वाह जैसे भी ट्रक को उठा दिया है भाई, ये देखो ट्रक खड़ी हो गई है। ठीक है बच्चों, वीडियो को सब्सक्राइब करो। नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। बाय।